हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टिप्स एंड चैलेंजेस। सो गाइस, आज का चैलेंज होने वाला है बिटर गॉर्ड जूस ड्रिंकिंग चैलेंज एंड दिस इज एपिसोड नंबर 4 ऑफ #6 days 6 ड्रिंक्स। सो गाइस, देखते हैं कि ये चैलेंज कैसा जाएगा, मैं कंप्लीट कर भी पाती हूँ या नहीं। सो मैं लेने वाली हूँ 1 लीटर की क्वांटिटी, मैंने मेजर कर लिया है एंड मैंने ये जूस या ये ड्रिंक मैंने कैसे बनाया वो मैं एक क्लिप ऐड कर दूँगी जिससे कि आप लोगों को पता रहे कि मैंने इसको कैसे बनाया है। सो स्टार्ट करते हैं आज का चैलेंज। गाइस, अगर आपको मेरी इस सीरीज़ में मज़ा आ रहा है तो आप लोग इसको सब्सक्राइब भी कर सकते हैं एंड प्लीज़ जितना मन करे उतना शेयर भी कर सकते हैं। एंड मैंने एक न्यू चैनल क्रिएट किया है मेकअप से रिलेटेड, आप उसको जाके सब्सक्राइब कीजिए प्लीज़, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो आज का चैलेंज स्टार्ट करते हैं। आज के चैलेंज के लिए मैं ले रही हूँ 1 लीटर जूस। सो मैं आपको दिखा देती हूँ, ये है मेरा करेले का जूस एंड आप देख सकते हैं कितना ज़्यादा थिक है। करते हैं आज का चैलेंज जो कि बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है बट बहुत ज़्यादा कड़वा है। आई डोंट नो कैसा जाएगा, इसलिए मैंने इसको टेस्ट भी नहीं किया है क्योंकि अगर टेस्ट कर लेती तो शायद नहीं पिया जाता। सो ये है हमारा 1 लीटर करेला जूस। ओके, स्टार्ट करते हैं। ये रुक के नहीं पीऊँगी मैं ट्राई करूँगी एक ही बारी में पी लूँ। जहर है जहर यार, बहुत ज़्यादा कड़वा है, पूरा गले से हाथ तक ना पूरा कड़वा हो गया, ऐसा लगा है नीम शिट। ओके, सो अब मैं ब्रेक नहीं लेने वाली हूँ बिल्कुल भी, मैं ट्राई करूँगी एक ही बारी में मैं इसको पी जाऊँ। मुझे इस पे थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करना चाहिए था। ओके, अब जो है सो है, यही पीना है। जो टेस्टी टेस्टी ड्रिंक होते हैं ना उसको फटाफट से पी जाते हैं, ख़त्म कर जाते हैं, पता ही नहीं चलता। और ये तो बहुत ही ज़्यादा जहर है। ये सटका ही नहीं जा रहा यार, पिया ही नहीं जा रहा है ये।
डू नॉट ट्राई दिस, मत करना, नहीं पिया जाएगा, पिया ही नहीं जाएगा। ट्राई किया अभी तो, इतना सा रहता है, ख़त्म करूँगी। गाइस प्लीज़ ये वाली वीडियो के लिए ना, इस चैलेंज के लिए प्लीज़ 150 लाइक्स तो चाहिए ही चाहिए। मुझे नहीं पता, कैसे भी करो, शेयर करो, कुछ भी करो, बट बहुत मेहनत लगी है इसको बनाने में भी, और अब पीने में तो उससे डबल मेहनत लग रही है, बट मैं पीऊँगी। ये इनटेक नहीं किया जा रहा, बस बहुत ही। ओके स्टार्ट। नहीं हो पा रहा यार, अभी ये बहुत है, बहुत ज़्यादा, बहुत हालत ख़राब होने वाली है। इतना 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 उफ। ये लास्ट सिप है। ओह, इसको लास्ट सिप में कैसे भी इसको फिनिश करना है। मुझे नहीं पता, मुझे इस वीडियो पे बहुत सारे लाइक्स चाहिए, मुझे नहीं पता यार, ये बहुत मुश्किल है। अभी तक के चैलेंज में सबसे टफ ये है, ये इनटेक ही नहीं किया जा रहा, इसकी क्वांटिटी इतनी नहीं है, बट ये नहीं पिया जा रहा। ओके लास्ट सिप और है। यार बस पीना पड़ेगा। थोड़ा सा है, बस थोड़ा सा पी जा बेटा, खत्म कर जा। Should I add some salt in it? छोड़ो। फाइनली फिनिश हो चुका है
एंड मैंने 1 लीटर करेला जूस पी लिया। मुझे पता है कैसे पिया, और अभी भी आई एम नॉट फीलिंग वेल, बट या चैलेंज डन है, फिनिश कर दिया 1 लीटर करेला जूस, डन। सो एपिसोड 4 करेला जूस ड्रिंकिंग चैलेंज होता है फिनिश। सो आई एम सो हैप्पी, but I am not feeling well. So that's it for today's video. If you like this video, please make sure to hit the like button and please guys do share. मुझे नहीं पता कैसे भी करो, इस पे likes भर भर के आने चाहिए। अगर नहीं आए ना तो बस मेरी सारी मेहनत ख़राब है। प्लीज़ भर भर के शेयर करो, लाइक करो प्लीज़। एंड हाँ, मेरे न्यू चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। सो मिलती हूँ मैं आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में। टिल देन स्टे ट्यून्ड।